हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको खांसी के लिए एक बहुत ही अच्छे उपचार के बारे में बताने जा रहा हूँ, जिसमें आपने क्या करना है। एक कछुए की जो पीछे जो पीठ होती है, जो शेल होता है, उसको जलाकर उसकी भस्म बना ले। फिर उस भस्म की जो है 2 रत्ती की मात्रा एक माशे खांड के अंदर मिलाकर शहद में चाटने से आपकी खांसी को आराम मिल जाएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। Please share, like and subscribe our video and our channel. Thanks.